नमस्कार दोस्तों, रेमेडी अपडेट्स चैनल में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, मैं आपका दोस्त फिर हाजिर हूँ आपके लिए एक नया टॉपिक लेकर। आज का टॉपिक है, आज हम एक ऐसे पौधे के बारे में आपको बताने वाले हैं जो अर्थराइटिस, अस्थमा, सिर दर्द और पुरानी से पुरानी खांसी को भी ठीक कर देता है। जी हाँ दोस्तों, इस पौधे का नाम है कंटकारी और इसको भटकटैया का नाम से भी जाना जाता है। भटकटैया एक छोटा कांटेदार पौधा है जिसके पत्तों पर भी कांटे होते हैं। इसके फूल नीले रंग के होते हैं और कच्चे फल हरे रंग के, लेकिन पकने के बाद पीले रंग के हो जाते हैं। बीज छोटे और चिकने होते हैं। भटकटैया की जड़ औषधि के रूप में काम आती है। यह तीखी, पाचन शक्ति वर्धक और सूजन नाशक होती है और पेट के रोगों को दूर करने में मदद करती है। यह प्राय पश्चिम उत्तर भारत में शुष्क स्थान पर पाया जाता है। यह पेट के अलावा कई प्रकार की स्वास्थ्य समस्याओं में उपयोगी है। तो वही जानते हैं दोस्तों, यह किन किन समस्याओं में हमें फायदा पहुंचाता है। दोस्तों, भटकटैया अस्थमा रोगियों के लिए फायदेमंद होता है। 20 से 40 मिलीलीटर की मात्रा में भटकटैया की जड़ का काढ़ा या इसके पत्तों का रस 2 से 5 मिलीलीटर की मात्रा में सुबह शाम रोगी को देने से अस्थमा में लाभ मिलता है। भटकटैया के पंचांग को छाया में सुखाकर और वह पीसकर छान लें। अब इस चूर्ण को 4 से 6 ग्राम की मात्रा में लेकर इसे 6 ग्राम शहद में मिलाकर चाटें। इस प्रकार दोनों समय सेवन करते रहने से भी अस्थमा ठीक हो जाता है। भटकटैया की जड़ के साथ गुड़चू का काढ़ा बनाकर पीना पुरानी से पुरानी खांसी में लाभकारी सिद्ध होता है। इसे दिन में 2 बार रोगी को देने से कफ ढीला होकर निकल जाता है। यदि काढ़े में काला नमक और शहद मिला लिया जाए तो फिर इसकी कार्य क्षमता और अधिक बढ़ जाती है। या भटकटैया के 14 से 18 मिलीलीटर काढ़े को 3 बार काली मिर्च के चूर्ण के साथ सेवन करने से खांसी में लाभ मिलता है। इसके अलावा बलगम की पुरानी खांसी को दूर करने के लिए 2 से 5 मिलीलीटर भटकटैया के पत्तों के काढ़े को छोटी पीपल और शहद में मिलाकर सुबह शाम रोगी को पिलाने से खांसी में आराम मिलता है। भटकटैया का पौधा ब्रेन ट्यूमर के उपचार में सहायक सिद्ध होता है। वैज्ञानिक के अनुसार पौधे का सार तत्व मस्तिष्क में ट्यूमर द्वारा होने वाले कुशिंग बीमारी के लक्षणों से राहत दिलाता है। मस्तिष्क में पिट्यूटरी ग्रंथि में ट्यूमर की वजह से कुशिंग बीमारी होती है। कांटेदार पौधे भटकटैया के दुग्ध युक्त बीज में सिलिबिनिन नामक प्रमुख एक्टिव पदार्थ पाया जाता है, इसका उपयोग करने से ट्यूमर के उपचार में लाभ मिलेगा। भटकटैया दर्दनाक गुण से युक्त औषधि है। दर्द को दूर करने के लिए 20 से 40 मिलीलीटर भटकटैया की जड़ का काढ़ा या पत्ते का रस 4 से 5 मिलीलीटर सुबह शाम सेवन करने से शरीर का दर्द कम हो जाता है। साथ ही अर्थराइटिस में होने वाले दर्द में भी लाभकारी है। समस्या होने पर 25 से 50 मिलीलीटर भटकटैया के पत्तों के रस में काली मिर्च मिलाकर रोजाना सुबह शाम पिलाने से लाभ मिलता है। इसके अलावा सिर दर्द में होने वाले पर भटकटैया के फलों का रस माथे पर लेप करने से सिर दर्द दूर हो जाता है। अगर पथरी की समस्या है तो दोनों भटकटैयों को पीसकर उसका रस मीठे दही के साथ सप्ताह भर सेवन करने से पथरी निकल जाती है तथा मूत्र साफ आने लगता है। सिर पर छोटी छोटी फुंसियां होने पर भटकटैया का रस शहद मिलाकर लगाएं, इससे फुंसियां ठीक हो जाती हैं। तो दोस्तों, ये थे भटकटैया यानी कंटकारी के फायदे। आगे भी हम आपके लिए ऐसी महत्वपूर्ण जानकारी लेकर आते रहेंगे। इसके लिए हमारे चैनल सब्सक्राइब कीजिए और साथ में लगे हुए बेल आइकन को दोस्तों जरूर दबा देना ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। अब अपने दोस्त को इजाज़त दीजिए, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।